إن الحمد لله الحمد لله الذي نستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما امين رب العالمين تمام تعریفیں بزرگی بڑھائی کبریائی اس رب غالب مولا کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنہار مدبر مشکل کشا حاجت روا جس کی ذات میں کوئی شکوہ نہیں جس کی دانش میں کوئی شکایت نہیں ور خطا سے لاریب ہے تیری یاد وجہ خرار ہو میری زندگی کی بہار ہو تیری یاد وجہ خرار ہو میری زندگی کی بہار ہو نہ ہو اس چمن میں کبھی خزاں تیری شان جل جلال ہو درود و سلام محبت وحی کتاب حکمت کے مالک صاحب تاج المعراج و براق صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے پاس نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ تکیہ ہاتھ اور چٹائی جس کا بچھونا تھا درود اس پر کہ جس کی زندگی رحمت ہی رحمت ہے درود اس پر کہ جس کا تذکرہ عینی عبادت اللہم صلی علی محمد و علی محمد بارک وسلم برادران اسلام اور پس پردہ سننے والی اسلام کی معزز و معتبر خواتین یہ اللہ کا بے پناہ فضل کرم احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام غلطیوں اور کوتاہیوں کے باوجود اللہ تعالیٰ بہترین صحت سے نواز رہا ہے یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں گڑبڑ کرنے کے باوجود نبی کی سنتوں سے مذاق کرنے کے باوجود اللہ رب العزت سکون اور چین کے نیند عنایت فرما رہا ہے اللہ کا احسان یہ ہے کہ اللہ تعالی قرآن کو چھوڑ دینے کے باوجود ہمارے مال اور رزق میں برکت عطا فرما رہا ہے یہ احسان عظیم ہے اپنے رب العالمین کا عزیزان محترم اللہ کی توفیق اس کے فضل اور کرم سے گزشتہ 7 دن سے مسلسل الحمدللہ گجرات ریاست کے مختلف علاقوں محلوں شہروں میں اسلام کا کام کرنے کا اللہ نے موقع عنایت فرمایا اور اللہ کا احسان یہ بھی ہے کہ اللہ تعالی جس طرح سے آپ لوگ اس ناچیز سے ایک والہانہ محبت کا ثبوت دیتے ہیں اللہ کا احسان یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس گجرات شہر کے مسلمانوں کے دلوں میں بھی غریب کے لیے محبت پیدا کر دی
और अल्लाह का एहसान है कि आप जैसे ही नौजवानों को मुखातिब करने का मौका मिल रहा है और आप जैसे नौजवान माशाअल्लाह अज़ीज जो अब से पहले एक घबराहट के माहौल में थे, अब से पहले जिनकी सोच फिक्र और अकल पर पर्दे डाल दिए गए थे, अब से पहले जिनको खौफ हिरास के माहौल में रखा गया था, अल्लाह का एहसान अजीम है कि जिन जिन इलाकों में नाचिस का प्रोग्राम हुआ सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अज़ीम कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आज की तारीख में वहां के नौजवानों ने काम करने की जिम्मेदारी को कबूल कर लिया। जिनके दिलों से, जहनों से, सोच से, फिक्र से हमने कोशिश ये की कि इनके दिलों में अल्लाह का खौफ बैठ जाए, दुनिया का खौफ इनके जहनों से खत्म हो जाए। और अल्लाह का एहसान अजीम यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत नौजवानों को उठाकर खड़ा किया और उन्होंने अपने दिल की गहराइयों से हमारे लिए दुआओं का इंतजाम किया माशाअल्लाह। तो गर्ज कहने का मकसद यह है जिदान के दुनिया, मुल्क, शहर, रियासत, मोहल्ला, खानदान, ये हर शय आज बड़े ही पुरफितन दौर में जिंदगी गुजार रही है। आज मुस्लिम उम्मा खौफ और हिरास के माहौल में जिंदगी गुजार रहा है। आज मुस्लिम उम्मा इस्लाम के तरफ आने के लिए बड़े ही सोचो विचार का मामला कर रहा है। आज मुस्लिम उम्मा अपने अपने सोचे समझे मंसूबे के तहत जिंदगी गुजारने का आदि बन गया है। आज मुस्लिम उम्मा के लिए जरूरी इस बात की है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जो बातों को दोहरा कर अपने सामने रख करके गए थे, आखिरी खुतबे के आखिरी अल्फाज मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ लोगों, मैं तुम्हारे दरमियान में दो चीजें छोड़े जा रहा हूं। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह दो चीजें क्या है बताओ। अल्लाह के नबी ने कहा सबसे पहले मैं तुम्हारे दरमियान में कुरान छोड़े जा रहा हूं और दूसरी मेरी सुन्नत छोड़े जा रहा हूं। जो कोई आदमी, जो कोई ईमान वाला रहती दुनिया तक, रहती हयात तक इन दो चीजों को मजबूती से पकड़ लेगा, अपने दांतों तले दबा लेगा, दुनिया का कोई माइका लाल उनका बाल बांका नहीं कर सकता। जब इस हदीस की तरफ हमारी रोशनी होती है, जब इस हदीस की तरफ हमारा जहन जाता है, उसके बाद यह मुस्लिम उम्मा को देखा जाता है तो पता यही चलता है कि आज की यह मुस्लिम उम्मा कुरान और हदीस को छोड़कर अपने अपने ख्याली इस्लाम और दीन पर चलने की आदि बन गई, जिसकी बुनियाद पर हर जगह मुसलमान को नुकसान उठाना पड़ रहा है। और फिर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज मुस्लिम उम्मा के अंदर वो इल्म आ गया जिससे इंसान अपनी दुनिया मामूली संवार सकता है, वो इल्म आ गया जिससे इंसान अपने रकम में थोड़ी सी बढ़ोतरी कर सकता है, वो इल्म मुसलमानों के पास आ गया जिस इल्म से मुसलमान एक पहचान बना सकता है कि मैं अमेरिकन इंग्लिश बोलता हूं या ब्रिटिश इंग्लिश बोलता हूं या मैं इंडियन इंग्लिश बोलता हूं। इसकी पहचान सिर्फ यहीं तक रख दी गई और यही इल्म आज मुसलमानों ने हासिल किया। मैं इल्म हासिल नहीं करने की बात नहीं कर रहा, लेकिन मुसलमानों को जो इल्म हासिल करना था, जो मालूमात लेना था, जो सोचना था, जो सीखना था, जो समझना था, आज मुसलमानों के दिल, दिमाग, सोच, फिक्र इससे खाली रहे। एक नौजवान से मुलाकात हुई, बड़े ही अच्छे तहजीब का मालिक, बातों को सुनने के बाद करीब आया और कहने लगा कि शेख जी, महसूस ऐसा हो रहा है कि मैंने आज ही इस्लाम में जन्म लिया है, इसलिए कि मेरे खानदान वालों ने, मेरे जानने पहचानने वालों ने मुझको ये सारी बातें नहीं बताई और मुझसे यह कहा गया कि हमारे खानदान में तालीम याफ्ता लोगों की तैदाद ज्यादा है। कोई बीएससी करता है, कोई बीएड करता है, कोई एमबीए करता है, कोई मास्टर्स करता है, कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है। तो हर खानदान का आदमी सोच रहा है कि मेरा नौजवान फलाने नौजवान से ज्यादा तालीम हासिल करके मेयार बना ले। एक तरफ ये इल्म तो हासिल हो रहा है, लेकिन दूसरी तरफ उसी नौजवान से पूछा गया कि कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो नौजवान कहता है कि मुझे कलमा पढ़ना बराबर नहीं आता। कहा गया कि जिस नबी पर तुम ईमान लाए हो उनके बारे में तुम क्या जानते हो, वो नौजवान कहता है मुझे मौका नहीं मिला। और आज हम तमारी तमाम तर फैमिलियों का यही अंदाज है।
आज हमारे खानदानों का ये रविश बन चुकी है कि आज हम वो इल्म हासिल नहीं कर रहे हैं जो हमें दुनिया में भी काम आ सके और आखिरत में भी काम आ सके। और करो तुम सहाबा के दरमियान में रहने वाली सबसे मालदार शख्सियत उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह तआला अन्हु, जरा मुझे भला बताओ उनके सीने को अगर खयामत के दिन चाक करके देखोगे तो सिवाय इस्लाम के दूसरा नहीं निकलेगा, सिवाय कुरान और हदीस के दूसरी बात नहीं निकलेगी, सिवाय कुरान की आयतों के दूसरी आयतें उसमें से नहीं निकलेगी। जरा गौर करो तुम यारो, तुम ये समझते हो कि मैं जितनी बड़ी डिग्री हासिल करूंगा अल्लाह मेरे लिए उतना बड़ा रिस्क देगा? डिग्री की बुनियाद पर अगर रिस्क होना होता तो आज शकील अहमद भूखा मरा हुआ होता, इसके पास तो कोई डिग्री नहीं है, ये तो लाचार है डिग्री से, मौका नहीं मिला। 1978 के अंदर SSC लिखने के बाद फिर खानदान के और घर के कुछ मसरूफियात ऐसी थी जिसकी बुनियाद पर आगे पढ़ने का मौका नहीं मिला, लेकिन क्या आज अल्लाह ताला शकील अहमद को दुनिया का मालिक नहीं घुमा रहा है? क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसी महफिलों में बोलने का मौका दे रहा है जहां पर वहम गुमान नहीं होता कि मैं इनसे मुखातिब करने जा रहा हूं? आज सोचो तुम कि आइए तमाम तमहीदी कलिमात इसलिए बतला रहा हूं कि तकरीर समझ में भी आए, फिर उसके बाद मैं और आप फिक्र करें कि मेरी जिंदगी का मकसद क्या है और मैंने क्या बना लिया, मुझे क्यों पैदा किया गया था और पैदा होने के बाद मैं किसकी रविश अख्तियार कर लिया। ये सोच और फिक्र मेरे और आपके अंदर पैदा हो जाए इंशाअल्लाह। तो गर्ज कहने का मकसद ये है अजीजान मोहतरम कि कुरान पढ़ना चाहिए, कुरान सीखना चाहिए, कुरान सिखाना चाहिए, कुरान पर मालूमात लेने चाहिए, कुरान को तर्जुमे से पढ़ना चाहिए, कुरान को इंसानियत तक पहुंचाना चाहिए। ये मिशन जब तक जारी वो सारी मुसलमान नहीं करेगा, ये मुसलमान कभी सुधरेगा नहीं, कभी संभलेगा नहीं, इसकी परेशानियां पीछा छोड़ने वाली नहीं है। याद रखो दलदल में धंसता चाहेगा मुसलमान लेकिन निकल नहीं पाएगा। गर्ज कहने का मकसद यह है आज के इस खुतबे को हमने जिसका उनवान आपने सुना कि देखा जाएगा, एक बड़ा ही जहरीला जुमला है, ये इंसानियत का नहीं शैतानियत का जुमला है, लेकिन हमने इसी जुमले को लेकर के दो हिस्सों में हमारी तकरीर को हमने रख दिया है। एक इसी जुमले को लेकर सहाबा इकराम कैसे जिंदगी गुजारते थे और इसी जुमले को लेकर मेरी और आपकी जिंदगी क्या कर रही है आज, इसी जुमले को लेकर सामने सहाबा इकराम कैसे कामयाब हो चुके थे और इसी जुमले को लेकर मैं और आप कितने नुकसान उठा रहे हैं। आज की निश्चित में इंशाअल्लाह अज़ीज ये दो बातों को हम जो है ना रखना है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कहने वाले के इल्म में इजाफा फरमाए, इसकी जुबान की लुकुनत को दूर फरमाए और अल्लाह ताला सुनने वाले तमाम भाई और बहनों के दिलों को नर्म कर दे और ये बातों को इनके सीनों में पैवस्त कर दे इंशाअल्लाह। गर्ज कहने का मकसद ये मोहतरम, जिस वक्त ये उनवान मेरे जहन में आया मैं बैठा बैठा सोच रहा था कि क्या किया जाए, कैसे जो है ना फिर कोई नई उनवान को लाया जाए, फिर कैसा जो है ना हम मुखातिब किया जाए, कैसे इस कौम को सुधारा जाए, यही फिक्र के अंदर था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक उनवान मेरे जहन में डाला कि ये उनवान पर बात की जाए और जब ये उनवान मैंने जिन लोगों के सामने रखा तो उन्होंने कहा कि देखा जाएगा कोई उनवान है, इस पर क्या कुरान हदीस की गुफ्तगु होगी, इस पर क्या अल्फाज बोले जाएंगे। मैंने कहा बहुत बड़ा उनवान है ये और इंसानों को झिंझोड़ने वाला उनवान है, इंसानियत को झिंझोड़ने वाला उनवान है, मुसलमान को झिंझोड़ने वाला उनवान है, बड़ा ही कर्बनाक उनवान ये है कि देखा जाएगा। अभी हमने खुतबा मसनूना के बाद सूरह अत्तकासुर की 3 आयतें आपके सामने हमने पढ़ी जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वाज़ह तौर पर कह दिया, तमाम इंसानों से कहा बिलखुसूस मुसलमानों से कहा, क्योंकि कुरान का मुखातिब सबसे पहला मुसलमान होता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुसलमानों से मुखातिब होकर के कहा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलहाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, अल्लाहु अकबर। ये एक जुमला अगर मुसलमान समझ जाए, ये एक जुमले पर मुसलमान गौर व फिक्र अगर कर ले, ये एक जुमले को अगर अपने सीने में अगर बिसा ले, कसम है रब्बे काबा की मुसलमान
अल्लाह का खौफ अपने सीनों में बसा लेगा और यह दुनिया उसे वो नजर आएगी जो इस नबी जो नबी की नजर अपने देखा करती थी। आज हम यह समझ बैठे हैं कि तमाम तर कायनात में मुझे मौजूद रहना है, मुझे मरना नहीं है, मुझे जिंदा रहना है, मुझे यही रहना है, मुझे जाना नहीं है छोड़ के। इसी जिमन में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या कहा, कह लोगो ज़ियादती की हिर्स ने तुम्हें अंधा कर दिया है। अल्लाहु अकबर, ज़ियादती की हिर्स ने तुम्हें अंधा कर दिया है यहां तक कि तुम खबरों तक जा पहुंचे। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहा है कल्ला सौफ तअलमून। अल्लाहु अकबर, क्या मिजाज अल्लाह ताला का, क्या अंदाज अल्लाह रब्बुल इज्जत का। अल्लाह फरमा रहा है देखो कल्ला सौफ तअलमून, देखो तुमको इल्म नहीं है मैं क्या कहने जा रहा हूं। यह जिद हरगिज नहीं है, ये जिद है हरगिज अच्छी जिद नहीं है। फिर अल्लाह फरमा रहे सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून, फिर तुमको चेतावनी दे रहा हूं, फिर तुमको समझा रहा हूं, तुमको बतला रहा हूं, इल्म दे रहा हूं, ज़ियादती की हिर्स छोड़ दो। आज क्या मामला है जरा गौर करो तुम, किसी के पास 2 लाख है तो 4 लाख की फिक्र कर रहा है, किसी के पास 2 घर है तो 4 घर की फिक्र कर रहा है, किसी के पास 10 तोले सोना है तो 20 तोले की फिक्र कर रहा है, किसी के पास 4 गाड़ी है तो 10 गाड़ी की फिक्र कर रहा है, किसी को कुछ भी, किसी को किसी ज्यादती की, किसी को किसी की ज्यादती की, किसी को किसी ज्यादती की। इंसान लालच के अंदर आ गया। इसी जुमले को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 1400 बरस पहले नबी के खलबे अथर पर नाजिल करके बताया, क्या लोगों ज्यादती की हिर्स अच्छी नहीं है। अंधे हो जाते हो, किससे अंधे हो जाते हो, और फिर यह जबान से कह देता है इंसान कि देखा जाएगा, यही कहता है इंसान कि देखा जाएगा। आइए वो सहाबा इकराम से पूछते हैं उन्होंने क्या कहा था यह जुमले को लेकर के। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मक्के की सरजमीन, हर तरफ शोर शराबा, कर्ब का आलम, खतरनाक हालात, इंसानियत आपे से बाहर हो चुकी थी, अखलाक गिर चुके थे, मक्के का तवाब बरहना किया जाता था, औरतों को बच्चियों को बाजार में बेचा जाता था, उनके जिस्मों की कमाई भी की हुई कमाई पर एक इंसान फख्र करता था। ये हालात उस वक्त के थे जब इस्लाम नहीं था, जब इस्लाम आया और मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मक्के की सरजमीन पर तवल्लद हुए, पैदा हुए, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मोहम्मद रसूलुल्लाह से रसूलुल्लाह से रहमतुल्लाह अलमीन शफील मुज़नेमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह बना दिया। अब मोहम्मद रसूलुल्लाह जब बना दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मक्के की सरजमीन पर इंसानियत की फिक्र में जुटे हुए हैं। जो शख्स मिलता अल्लाह की बड़ाई की बात, अल्लाह की तौहीद की बात, शिर्क से लोगों को बचाते, तौहीद का कलमा उनके सामने रखते और एक अल्लाह की बात मानने की तरफ उनको बुलाया करते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब इस्लाम की तबलीग कर रहे थे, एक तरफ दुश्मनों का टोला तैयार हो रहा था, कभी अखनद बिन शरीक की जो शक्ल में, कभी नजर बिन हारिस की शक्ल में, कभी अबू जहल की शक्ल में, कभी वलीद बिन मुगिरा की शक्ल में, कभी उतिबा शिबा की शक्ल में, कभी किसी और शक्ल में, यह दुश्मनान इस्लाम का एक टोला था जो एक तरफ तैयार हो रहा था। एक तरफ ईमान वालों की जमात तैयार हो रही थी, कभी बिलाल की शक्ल में थी, कभी मौसा बिन उमेर की शक्ल में थी, कभी अबू बकर सिद्दीक की शक्ल में थी, कभी उमर बिन खत्ताब की शक्ल में थी, कभी सुमैया की शक्ल में थी, कभी अम्मार बिन यासिर की शक्ल में थी। एक गरीब जमात कमजोरों की थी जो इस्लाम की आगोश में पनाह ले रही थी, और जब इनके सामने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा बुलंद किया, तो इन्होंने क्या किया, ला इलाहा इल्लल्लाह के कलमे को सुनकर कहा ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे अच्छा कलमा कुछ नहीं हो सकता, हम तमाम तर ख्वाहिशात को दफन कर देंगे, माँ बाप की जो है ना ख्वाहिशात को दफन कर देंगे, खानदान की ख्वाहिशात को दफन कर देंगे, हर वो चीज को अल्लाह के लिए छोड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे और हम आपके कलमे को पढ़ने के लिए तैयार हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल को जब कलमा पढ़ाया, कल बिलाल ने कलमे को आवाज से बुलंद करके कहा ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ईमान लाता हूं, मैं मुसलमान होना चाहता हूं। नबी ने कलमा पढ़ा दिया, लोगों ने आकर के कहा ऐ बिलाल क्या कर रहा है ये, बाप दादा के दीन को छोड़ देगा, अबू जहल के दीन को छोड़ देगा, ये नफ्सानी ख्वाहिशात को तू छोड़ देगा, मोहम्मद के दीन पर ईमान लाना चाहता है तो तैयार हो जा ऐसे अजाब को भुगतने के लिए, ऐसी सजा को भुगतने के लिए, तूने आज तक अपने जिस्म को नहीं सहा होगा, वो सजा तुझे मिलने वाली है। उस वक्त में एक ईमान वाले ने कहा था देखा जाएगा। अल्लाहु अकबर।
उस वक्त में एक ईमान वाले ने कहां देखा जाएगा जो सजा होगी उसके लिए। सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा 75 साल की बूढ़ी औरत, चेहरे पर झुर्रियां, बाल सफेद, खड़े होने की ताकत नहीं। नबी की बात कानों में पहुंची, कहा कि मुझे ले चलो मोहम्मद के पास। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमा पढ़ाया। बूढ़ी औरत ने लरसती है आवाज से कलमा पढ़ा और कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यह जान जा सकती है लेकिन तुम्हारा दीन नहीं छूट सकता। जब ये अल्फाज बूढ़ी औरत ने अदा किए, माशरे के अंदर बात फैल गई कि एक ही खानदान के तीन लोगों ने इस्लाम कबूल किया है। अम्मार ने इस्लाम कबूल किया, यासर ने इस्लाम कबूल किया, सुमैया ने इस्लाम कबूल किया। एक ही घर के तीन फैमिली के लोग इस्लाम कबूल जब करते हैं तो लोग आकर इनसे भी यही कहते हैं कि क्या कर रहे हो, अजाब को क्यों अपने जो है जिस्म पर मुसल्लत कर रहे हो, खाना पीना बंद हो जाएगा, सख्ती तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी, भूख प्यास तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगा, सूरज की जो है ना ये गर्म तपते हुए रेत तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी, परेशानी तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी, जान जाएगी। मोहम्मद के दीन को इख्तियार मत करना। हमारे जो दीन चल रहा है बाप दादा का, उसको कबूल कर लेना। जो तुम जो तहजीब बता रही हो उसे कबूल कर लेना। मोहम्मद के दीन की तरफ मत आना। उस बूढ़ी औरत ने भी यही कहा था, कहा था कि जो होगा देखा जाएगा, अब तो इस्लाम कबूल कर चुके हैं, यह जान जा सकती है लेकिन मोहम्मद का साथ नहीं छूट सकता। अल्लाहु अकबर। इन जुमलों को जरा जहन में रखना दोस्त, बड़ा काम आएंगे इंशाअल्लाह। आगे के जो हमारा आधा पाठ है इसके अंदर ये जुमले तुम्हारे लिए काम आएंगे, समझ जाएंगे कि इंशाअल्लाह उल अजीज कि मेरी जिंदगी का मकसद क्या था, मैंने अपने जिंदगी के मकसद को क्या बना लिया आज। गर्ज सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हों की शर्मगाह के अंदर अबू जहल ने बरछी मारी और इस्लाम की सबसे पहली शहीद खातून का रुतबा बीबी सुमैया को मिल गया। किस जुमले पर देखा जाएगा? अबू जहल ने कहा कि मुझसे कहती हो देखा जाएगा? लोग लरसते हैं मेरे सामने खड़े होने के लिए। ए बुढ़िया, तुझे मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है। उस बूढ़ी औरत ने कहा, जो ईमान मेरे सीने में पैवस्त हो चुका है उसकी ताकत का अंदाजा भी तुझे नहीं है। देखा जाएगा जो होने वाला है, तो इस्लाम कबूल कर चुकी हूं। मुअज्जम बिन उमर ने इस्लाम कबूल किया, जलती हुई धूनी मुखद्दर बन गई, जिस्म के बेहतरीन कपड़ों को खींच लिया गया, पैर की पहनने वाली जूती निकल गई, वो बेहतरीन खुशबू लगाना बंद हो गया, वो हर वक्त नए नए खानों का आना बंद हो गया, मुसीबत परेशानी मुखद्दर बन गई, आदमी लरज रहा है, अच्छा खाना जमाना हुआ नहीं खाया, अच्छा लिबास का जमाना हुआ नहीं पहना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर ईमान ला लिया, ईमान ला लिया। लोगों ने कहा, देख यही तेरा मुखद्दर बन जाने वाला है, यह महल, शानो शौकत, रुपया पैसा, यह खुशबू, यह लिबास, यह जूतियां, जो तू एक मर्तबा पहनकर उतार देता है तो फिर तेरे मुकद्दर में दोबारा पहनने की नौबत नहीं आती। इतना तेरा बाप मालदार है, तेरी हर ख्वाहिश को वो पूरी करता है। अगर तू मोहम्मद के दीन को कबूल कर लेगा, परेशानी तेरा मुकद्दर बन जाएगी। उस नौजवान ने कहा था, क्या उम्र थी मुअज्जम बिन उमर की जब इस्लाम कबूल करता है एक नौजवान, 17 साल नौजवान, 17 साल की उमर में मुअज्जम बिन उमर ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम को कबूल किया, कलमे को अपने सीने में जब बसाया तो तमाम तर आराइशें खत्म हो गई, तमाम तर सहूलतें खत्म हो गई। बाप ने कहा, ऐ बेटे देख वो आलम तेरा कर दूंगा। चचा ने कहा, तेरा आलम तो मैं वो करके रहूंगा, तेरे तस्वुर में भी नहीं होगा। उस 17 साला नौजवान ने इस्लाम को कबूल करने के बाद इन तकलीफों को बर्दाश्त करते हुए बाप और चचा के सामने खड़ा होकर के कहा, तुम जो चाहे मेरे साथ मामला कर लेना, मोहम्मद के दीन को मैं छोड़ नहीं सकता, जो होगा देखा जाएगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। गौर करो ए मेरे अजीज नौजवान साथियों, मेरे नौजवानों, वो भी नौजवान था एक 17 साल और तुम्हारी भी एक जवानी है। आज तुम मोहम्मद के दीन को बेचते हो, आज तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकालीफ को भूल बैठे हो, आज तुमने नबी की ताइफ की तकालीफ को भुला दिया, आज तुमने जुल्मजाज के जो है ना बाजार को भुला दिया, तुमने उकास के बाजार की तकलीफ को भुला दिया, तुमने नबी के सर में भरी हुई जलती हुई रेत को
को भुला दिया, तुमने नबी के पड़े हुए रास्ते में कांटे जो रात के वक्त में डाल दिए गए थे दुश्मनों ने डाल दिए थे, जो नबी के पैरों में छुपकर नबी के पैरों से खून निकला था वो तकलीफ को तुमने भुला दिया। फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की तकलीफ को तुमने भुला दिया। नबी की चलती हुई खाने पीने की हांडी में दुश्मन रेत डाल देता, नबी को भूख लगती, खाने के लिए कुछ नहीं रहता, वो नबी की भूख को तुमने भुला दिया। मैं कितने वाकयात तुम्हें याद दिलाऊं दोस्त, आज हम दलाल बन चुके हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम को बेचकर खाने वाले बन गए हम लोग आज। तमीज खत्म, फिक्र खत्म, जस्तजू खत्म, बिक रहा है इस्लाम, मिट रहा है इस्लाम, बदनाम हो रहा है इस्लाम, साजिशों पे साजिशें चल रहा है दुश्मन, मुसलमानों को हिरासमेंट में लाया जा रहा है, कानून की तब्दीली की जा रही है, खाने पीने पर पाबंदी लगाई जा रही है, हर चीज तुम्हारे दरमियान में हो रही है, लेकिन क्या ऐ मेरे अजीज नौजवान साथियों, तुमसे मुखातिब होकर के मैं पूछूं, क्या तुम मस्जिदों को भर रहे हो आज? क्या तुम हय्याल सलात हय्याल फलाह की आवाज पर सफों को पुर कर रहे हो? तुम आज जुमे को मस्जिदों को भर दिया, फिर जुमा याद आया तो मस्जिद को आ गया। यह हाल तो मेरा और आपका है, मेरा और आपका यह हाल हो गया है कि मैं और आप इस्लाम को बेचकर अपनी जिंदगी गुजारना चाहते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर बार पड़ रहा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की शक्लो सूरत बदल दी जा रही है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके कार पर जर्ब लग रही है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके कार पर लोगों पर अलग अलग तफरके बनाए जा रहे हैं, उसके बावजूद मेरे और आपके अंदर ये तहजीब ये तमद्दुन पैदा नहीं हुआ, ये जज्बा पैदा नहीं हुआ कि मैं और आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो 1400 बरस पहले के इस्लाम को लोगों के अंदर नाफिज कर सकें। आज यही सोचा जाता है कल क़यामत के दिन मेरा और आपका आमना और सामना हो जाए, कभी अबू बकर से हो जाए, कभी उमर बिन खत्ताब से हो जाए, कभी मुअस्सब बिन उमेर से हो जाए तो कभी बीबी सुमैया से हो जाए, कभी अम्मार से हो जाए, कभी यासर से हो जाए रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन, कभी खब्बाब बिन अरस से हो जाए, कभी अबू फकीहा से हो जाए, कभी माज बिन जबल से हो जाए, कभी साद बिन माज से हो जाए, ऐसे सहाबा किराम जलील खद्र जिन्होंने इस्लाम के खातिर तलवार से गर्दन कटाना गवारा कर लिया लेकिन अपने आप से इस्लाम को मेटना गवारा नहीं किया। अगर इनसे मेरा और आपका आमना सामना हो जाए और ये सारे लोग पूछ बैठे कि ना पिकारो क्या करके आए इस्लाम का, हमने तो औलादों के नजराना देकर नफसानी ख्वाहिशात को खत्म करके बाप दादा के रस्म और रिवाज को मेट कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भूखे रहकर अपने लिबासों को लुटाकर अपने मालो जर को लुटाकर अपनी सवारियों को छोड़कर अपने खानदान को छोड़कर नबी का साथ दिया था, इस्लाम को हरा भरा कर दिया था, लेकिन तुमने हमारे जाने के बाद जरा क्या किया बताओ? तो क्या मेरे आप जवाब देंगे? जरा गौर करो तो सही। आज मैं समझता हूं कि मैं माँ बाप को नाराज ना करूं, बेशक हकीकत है माँ बाप को नाराज ना करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह बनी इसराइल के अंदर कहा कि माँ बाप बूढ़े अगर हो जाएं तो उनकी खिदमत कर लो, दो में से अगर एक जिंदा है तो उनकी खिदमत कर लो, बुढ़ापे की वजह से अगर वो छिड़छिड़ करने लगे या कोई अगर ज्यादा आवाज में बात करे या तुम्हारे खिलाफ में अगर बात करे तो तुम पलट कर उफ तक उन्हें ना कहना, उनकी खिदमत करना और जन्नत को हासिल कर लेना, अल्लाह का फरमान है। लेकिन उसी रब्बुल इज्जत ने कभी भी अल्लाह ताला मालिकियों में दीन है, इंसाफ का दिन का मालिक है, वह नाइंसाफी नहीं करता। सूरह लुकमान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसी आयत का पलट कर जवाब दिया, कहे लोगो अपने बाप की खिदमत करो, इताअत करो, फरमाबरदारी करो, उनके साथ अच्छा सुलूक करो, लेकिन खबरदार अगर तुम्हारे मां बाप इस्लाम से हटी हुई बात बता दें, अल्लाह की जात में शिर्क करना बता दें, अल्लाह के खिलाफ में बता दें, नबी के खिलाफ में अगर बता दें, खबरदार इन मां बाप की बात को तुम रद्द कर देना, हमारी बात को तुम सुन लेना। बता दिया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, उसूल समझा दिया अल्लाह ताला ने। लेकिन आज ये मेरा भाई इतना शरीफ बन जाता है कि मां कहती है कि नमाज पढ़ो, हाँ मालूम है जाओ, कुरान सीख लो, हाँ हाँ ठीक है, रात को घर को जल्दी आ जाओ, हाँ तुम सो जाओ मैं आ रहा हूं, बाबा जो है ना दो चार दिन देख के अगर बात करे
आंखें निकाल कर देखेगा, मां अगर जोर से आवाज बात करे तो धक्का दे देगा। लेकिन यही नौजवान जब जोड़े घोड़े की बात आएगी, लड़की को देखने की अगर बात आएगी, तो नौजवान इतना मासूम बन जाएगा, माँ बाप का फरमाबरदार, अरे क्या हुआ मियाँ, बच्ची देखे थे, आई पसंद नहीं आई? नहीं भाई, वो अम्मी को नहीं आ रही पसंद, बहन को नहीं आ रही पसंद, खाला को नहीं आ रही पसंद, अम्मा को नहीं आ रही पसंद, चच्ची को नहीं आ रही पसंद। इतना फरमाबरदार बन जाएगा, अब इससे बड़ा फरमाबरदार दुनिया में कोई भी नहीं है। नमाज पढ़ो बोले कोई फरमाबरदारी याद नहीं आई, कुरान सीखो बोले कोई फरमाबरदारी याद नहीं आई, बीमार हुमिया पहरा दर उन्हें दबा बोले कौन तो फरमाबरदारी याद नहीं आई। हर जगह इंसान ना फरमानी करेगा, जहां इस्लाम टूट रहा होगा, जहां इस्लाम बिगड़ रहा होगा, जहां नबी की सुन्नत पर आंच आ रही होगी, वहां पर नौजवान पलट करके कहेगा कि मैं तो अपने माँ बाप के जो है ना फरमान हूं, फरमाबरदार हूं। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। यही तेरी फरमाबरदारी उस वक्त में अच्छी लगेगी जब तू नमाजी बन जाएगा, तेरे चेहरे पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नत दाढ़ी की शक्ल में उभर आएगी, तेरे पैंचे टखने के ऊपर हो जाएंगे, तेरी जबान से जिक्र अस्कार निकलेंगे, तेरे कान कुरान सुनेंगे, तेरी जबान से कुरान के अल्फाज बिखरेंगे, तू माँ बाप के हुक्म पर अमल करने लग जाएगा, रब कायनात तुझसे राजी हो जाएगा और तेरी फरमाबरदारी को फरमाबरदारी में लिखा जाएगा। एक वो थे जिन्होंने अपने माँ बाप को ठुकरा दिया, एक वो थे जिन्होंने अपने खानदान को ठुकरा दिया, एक वो थे जिन्होंने हर वो चीज को कुर्बान कर दिया नबी के हुक्म के आगे, अल्लाह के फरमान के आगे। लेकिन आज मेरी और आपका क्या मामला है, मेरा और आपका क्या मामला है कि इस्लाम बिखर रहा है, बिगड़ रहा है, तहजीब गालिब आ रही है, सुन्नतें दफन हो रही है, खानदानी ख्यालात उभर करके आ रहे हैं, अल्लाह की जात में शिर्क हो रहा है, बिदतें जड़ पकड़ रही है, इंसान कुरान छोड़कर किसी और की किताब पढ़ने पर मामूर हो गया है, हर तरीके के अंदर तब्दीली कर दी गई। क्या हम अपने मां बाप की इस बारे में नाफरमानी कर सकते हैं? क्या हम बरादरी और सोसाइटी को छोड़ सकते हैं? क्या हम अल्लाह के नारे को बुलंद कर सकते हैं? अरे फरमाबरदारी तो इसमें थी, तुम्हारी फरमाबरदारी तो इसमें है। मुअस्सब बिन उमैर भी पूछेगा, मालदार आदमी का मालदार बेटा, बेहतरीन गिजाएं खाने वाला, अच्छा लिबास पहनने वाला, जूती बार बार बदलने वाला, एक दफा पहन लिया, दो घंटे के बाद अगर जूती उतार दिया, नई जूती हाजिर, तो फिर जिंदगी में वो दूसरी फिर वो जूती नहीं पहनेगा। इतना मालदार आदमी, लेकिन जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा आया, इस्लाम की बात आई, एक अल्लाह को मानने की बात आई, अल्लाह ने सीने को खोल दिया और मुअस्सब बिन उमर को मुसलमानों के ज़िम्मे में शामिल कर लिया, तो यही मुअस्सब बिन उमर अपने माँ बाप के सामने खड़े होकर कहने लगा, जो होगा देखा जाएगा, तुमको क्या बन सकता है कर लेना, मैं तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला। यह मोहब्बत कैसी पैदा होगी दोस्त, कैसा होगा? आज तुम शिकायतें करते हो, हमारी बात कोई सुनता नहीं, आज तुम शिकायतें करते हो, कानून हमारे खिलाफ में जा रहा है, आज तुम शिकायतें करते हो, पुलिस महकमे में कोई नहीं है, आज तुम शिकायत करते हो, मुसलमानों का कोई इंसाफ करने वाला नहीं, आज तुम शिकायतें करते हो, हमारा कारोबार नहीं लग रहा है, आज तुम शिकायतें करते हो, सेहत अच्छी नहीं है, आज तुम शिकायतें करते हो, बड़ी परेशानी चल रही है, आज तुम शिकायतें करते हो, कब तक किराए के घर में रहो, आज तुम शिकायतें करते हो, माल जमा ही नहीं हो रहा है, आज तुम शिकायतें करते हो, मेरे माल में खैर बरकत नहीं है। अरे जरा सोच अल्लाह के बंदे, ये सारी शिकायतें करने से पहले कभी एक रात अल्लाह की बारगाह में बैठ कर सोच और फिर गौर कर कि जब से तुझे होश अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दिया है, क्या अल्लाह ताला ने तेरी सेहत को अच्छी नहीं रखा, तेरे हाजिमे में कमी की, तेरे आंखों की बिनाई को ठीक नहीं रखा, तुझे बोलने वाला नहीं बनाया, अब से पहले तू बोलने वाला भी नहीं था, अब से पहले तू चबाने वाला भी नहीं था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तमाम एहसानात तेरे ऊपर मुकम्मल कर दिए, अब तू ये सोच कि मैं बड़ा हो गया हूं, कमाता हूं लेकिन खैर बरकत नहीं होती, तो तू बैठ कर यह सोच कि मैंने ये सर को दिल में कितने मरतबा मेरे रब के सामने झुकाता हूं, यह सोच घर में लड़ाई झगड़ा होता है, खैरों में रहता है ना, इत्तेफाकी होती है, यह सोच कि मैं दिन में कितनी मरतबा अल्लाह के कलाम को खोलकर पढ़ता हूं। इल्जाम लगाने तो आ गया कि ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, लेकिन क्या हमारी गलती को कभी चेक किया हमने? कभी यह जबान को दो घंटे का वक्त मिला तो जिक्र अस्कार में लगाया हमने?
क्या कुरान सीखे सिखाने में लगाया हमने? क्या नबी की हदीस पढ़ने में लगाई हमने? नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। बस नाफरमानी बराबर करूंगा, हय्या अलस सलात हय्या अलल फलाह की आवाज आएगी, पलट कर चला जाऊंगा। अस्सलातु खौरम खैरु मिनन नौम की आवाज आएगी, सर से उड़ करके सो जाऊंगा। अरे तो तमाम तरफ नाफरमानियां तो अल्लाह की कर रहा है, अल्लाह कैसे दे तुझे, कैसे दे अल्लाह तुझे, अल्लाह कैसे देता है यह भी अल्लाह ने बता दिया। एक वाकया जहन में आ गया तो ये डाउट भी हमारा क्लियर हो जाए कि अल्लाह कैसे देने पर मामूर है। एक सहाबी, तीन दिन का फाका हो गया घर में, परेशान हाल है, कहने को कुछ नहीं है, बच्चे बिलक रहे हैं, बीवी रो रही है, खुद भूख से निढाल है, पानी पर जिंदगी गुजर रही है। बीवी ने कहा क्या हो गया माजरा आखिर, क्या हो गया? शौहर से कहती है जाओ कुछ काम काज करो, कुछ ना कुछ तो अल्लाह दिला देगा, जाओ अल्लाह देने वाला है। तीन दिन के फाका बसर करने के बाद वो सहाबी रसूल बाहर निकलता है और फिर काम काज के लिए जाता है। अचानक जोहर की अजान बुलंद हुई, मस्जिद नबवी का रुख कर लिया, मस्जिद नबवी में गया, नमाज पढ़ ली, अपने सर को सजदे में रख दिया और सजदे में रख कर रब्बे कायनात खालिके कायनात मालिके अर्ज़ो समा से दुआ कर रहा है, ए अल्लाह तू मेरे दिल के हाल से बाखबर है, तू जानता है मेरे अल्लाह मेरे में कुछ खामी है, मेरे में कुछ कमजोरी है, मैं नुकसान उठाने वाला हूं, मैं कुछ तुझसे नाराज, मैं तू मुझसे नाराज नहीं, मैं तुझसे दूरी अख्तियार कर ली। अपने जो भी कमजोरियां थी वो सहाबी रसूल जिनके बारे में अल्लाह ने कहा कि अल्लाह उनसे राजी, वो अल्लाह से राजी, लेकिन वो अपनी कमजोरियों और कोताहियों को अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने रख रहे हैं। इधर वो अल्लाह का बंदा अल्लाह से मांग रहा है और अल्लाह से कह रहा है अल्लाह तेरे खजाने में रिस्क की कमी नहीं, तू देने वाला है, तेरे तरी से मुझे रिस्क मिल जाए मेरे पाक परवरदिगार। बीवी परेशान है, बच्चे भूख से बिलक रहे हैं, मेरी हालत ये हो रही है, ए अल्लाह रिस्क के देने वाले राज़िकुर रहीम तू रिस्क मेरे घर के अंदर पहुंचा दे। अल्लाहु अकबर। वो बंदा नमाज पढ़ के सजदे में सर को डालकर दुआ किया, अभी सर से सजदे से सर उठा, मस्जिद नबवी के बाहर निकला, बच्चे दौड़ते हुए आए और बाप का दामन थाम लिया, अम्मी जी बुला रही है, बाप दौड़ता दौड़ता गया, शायद कोई माजरा हो गया हो, कोई हादसा हो गया हो, घर में दाखिल हुआ, बीवी के चेहरे पर मुस्कुराहट देखी, बीवी ने कहा अजी क्या हो गया है, अल्लाह ने एक मौजजा कर दिया, क्या हुआ? घर में हाथ पकड़ कर ले गई, देखते क्या है वो सहाबी रसूल कि इसके घर में जो चक्की रखी हुई थी वो चक्की खुद ब खुद ही अल्लाह के हुक्म से चल रही है, उस चक्की से आटा गिर रहा है और उसकी बीवी ले लेकर आटे को भर रही है। वो सहाबी रसूल ठहर कर देख रहा है, कुछ देर देखने के बाद अल्लाह से कहा अल्लाह जितना रिस्क तू देना था मुझे दे चुका है, अब मुझे नहीं चाहिए, मेरा पेट इससे भर जाएगा। जैसे ही ये दुआ करना था वो चलने वाली जो है चक्की रुक गई। ये वाकये को लेकर वो सहाबी रसूलुल्लाह के नबी के पास गया और जाकर कहता है या रसूलुल्लाह अजीब माजरा मेरे साथ हुआ, चक्की का मामला तमाम तर सुना दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत देकर के कहा ऐ मेरे साथी, ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे भाई, तू अल्लाह से अगर दुआ नहीं करता इस चक्की के रुकने की कयामत ये चक्की जहां चलते रहती और उसमें से आटा निकलता रहता, तमाम दुनिया के लोग इस्तेमाल कर लेते हैं। अल्लाह ताला रिस्क देने वाला है। तुमको आया है काम? गलतियां सर से लेकर पैर तक मौजूद, शिकायत फिर अल्लाह से? कभी टटोलो, कभी टटोलो, इस्लाम मुझसे क्या चाहता है, इस्लाम मेरे चेहरे के बारे में क्या कहा, इस्लाम मेरे लिबास के बारे में क्या कहा, इस्लाम मेरी इबादतों के बारे में क्या कहा, इस्लाम कुरान के बारे में क्या कहा, इस्लाम नबी के बारे में क्या कहा, इस्लाम मेरा भला चाहता है या बुरा, इस्लाम के हुकूक क्या हैं, इस्लाम के तालीमात क्या हैं, इस्लाम क्या चाहता है, इस्लाम पर चलूं तो क्या मिलेगा, ये कभी सवालात करके तो देखो। फिर ये 5 फीट के जिस्म को आईने के सामने रखकर टटोल कर देखना, सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक टटोल कर देखना, फिर अपने अमाल का जायजा लेकर के देखना कि मैं कितना गद्दार हूं अल्लाह के कानून का, मैं कितना बागी हूं नबी के फरामीन का। गद्दार जो होता है, बागी जो होता है, उसको अच्छी जिंदगी नहीं मिलती, वो हमेशा मुसीबतों में रहता है। और आज मुसलमान गद्दार है अल्लाह के कानून का, मुसलमान बागी है नबी के फरामीन का। तभी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत बेहतरीन खैर उम्मत बनाकर सारी दुनिया में परेशानी के लिए छोड़ दिया, खैर उम्मत बनाकर, अच्छी उम्मत बनाकर, बेहतरीन उम्मत बनाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
तमाम अंबिया का सरदार बनाकर, तमाम नबियों के उम्मतों में इस उम्मत को सरदार बनाकर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गरीबी मुफलिसी मुखद्दर बना दिया इसका। क्यों क्यों आगे बताओ इंशाल्लाह, अब इसको लंबा ना ले जाऊंगा। अब आइए, हम किसी मुसलमान भाई के सामने जब बात रखते हैं और कहते हैं कि आ जाओ इस्लाम की तरफ, ये यहूद और असारा के नविश छोड़ दो, आओ कुरान क्या कहता है उस तरफ, आओ नबी की सुन्नत क्या कहती है उस तरफ, आओ नमाजों की तरफ, आओ अल्लाह के घरों की तरफ, आओ अल्लाह के जिक्र अस्कार की तरफ, तो मुसलमान भाई जवाब देता है, जाओ तुम्हारी खबर का जवाब तुम दोगे, मेरी खबर का जवाब मैं दूंगा, देखा जाएगा। अल्लाह अकबर, क्या देखा जाएगा, क्या देखा जाएगा, गौर करो तुम। अल्लाह ने बेहतरीन सेहत दी है, जब बीमार होकर लड़खड़ाने लगोगे देखा जाएगा। अल्लाह ने बड़े बड़े मरीज मर्जों से बचा कर रखा है, अल्लाह ताला कैंसर में या किसी एचआईवी में अगर मुलविस कर दे या फालिज जदा बना दे या दिमाग तुम्हारा हटा दे या आंखों की रोशनी सलब हो जाए, जब देखा जाएगा, कब देखा जाएगा, क्या देखा जाएगा। देखा जाएगा लफ्ज एक शैतानी जुमला बन गया आज, और ये अल्लाह के खिलाफ खड़ा करता है इंसान को, अल्लाह के खिलाफ खड़ा करता है इंसान को। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा जो बागी और गद्दार होंगे उनका मुकद्दर जहन्नुम मैंने बना दिया है, खौलता हुआ खून, खौलता हुआ पीप, ताफुन गरम गरम पानी, अंधे और बहरे फरिश्ते उनके ऊपर मुरसरत कर दिए जाएंगे, उनके हाथों को लोहे के बना दिया जाएगा, वो खुद अपने जिस्मों को फाड़ कर अपने जिस्म का लहू पी लेगा, क्या उस वक्त देखा जाएगा, क्या देखा जाएगा। आज ये मुझी जुमला, खतरनाक जुमला मुसलमानों के अंदर आ गया, गौर करो तुम कितना खतरनाक जुमला आज मेरे पास और आपके पास आ गया है। इसलिए मुसलमानों से कहा जाता है नमाज पढ़ लो पांच वक्त की, देखा जाएगा। मुसलमानों से कहा जाता है नबी की सुन्नतों को अपने चेहरे से लेकर लिबास तक लागू कर लो, मुसलमान कहता है देखा जाएगा। मुसलमानों से कहा जाता है कि हराम मत खाओ हलाल खाओ, देखा जाएगा। मुसलमानों से कहा जाता है एक अल्लाह से मांगो, एक खबर परस्ती छोड़ो, खबरों पर सर मत झुकाओ, मुसलमान कहता है देखा जाएगा। मुसलमान से कहा जाता है नबी की सुन्नतों को पकड़ लो, नबी की सुन्नत पर आ जाओ, मुसलमान कहता है देखा जाएगा। ये पीरी मुरीदी छोड़ो, ये मुर्शदों के झूठे प्याले छोड़ो, ये कपड़ों पर कलमा लिखकर सर पर छत पर लगाकर इस्लाम को मत बेचो मत बदनाम करो, मुसलमान कहता है देखा जाएगा, क्या देखा जाएगा। जब जिंदगी का आखिरी नरखरा ये हलख और ये गुद्दी के दरमियान अटक जाएगा, अल्लाह के नबी ने कहा हर ताकतवर हर कमजोर हर जानदार को मौत का मजा चखना है, कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत, मौत का मजा हर इंसान को चखना है, कोई इंसान मौत से बचने वाला नहीं है, कोई एक्सीडेंट से मरेगा, कोई आग से मरेगा, कोई पानी से मरेगा, कोई कोई और चीज से मरेगा, कोई लेटे लेटे मर जाएगा, कोई चलते चलते मर जाएगा, कोई खाते खाते मर जाएगा, हर इंसान को मौत का मजा चखना ही चखना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब इंसान नेकुकार होता है, अल्लाह उसके रसूल की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाला होता है, जब उस इंसान की मौत का वक्त करीब आता है तो फरिश्ते उसके पैरों के पास आ जाते हैं, पैरों के पास खड़े होते हैं और रूह से कहा जाता है ऐ इत्मीनान वाली रूह, तूने अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक जिंदगी गुजारी है, अब निकल इसके जिस्म से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उसकी रूह को जिस्म से ऐसे निकाल लिया जाएगा जैसे मस्के में से बाल को खींच लिया जाता है, पता ही नहीं चला किधर रूह निकल गई। नेकुकार ईमानदार हलाल खाने वाला, मुसीबत में खबर पर नहीं अल्लाह के बारगाह में सर झुकाने वाला रहनुमा और रहबर, किसी पीर मुर्शद को नहीं बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझने वाला, आबे जमजम पीकर सेहत याब होने का दावा करने वाला, मुर्शद का झूठे प्याला पीने वाला नहीं, घर पर झंडा लगाने वाले को नहीं,
पीली टोपी, हरी टोपी, काली टोपी पहन लेने से जन्नत नहीं मिलने वाली है। धोखे की जिंदगी से बाहर आ जाओ। धोखे का धोखा धोखा इंसान के साथ गर्ज। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उसके नाखूनों से, पैरों के दोनों अंगूठों से उसकी रूह को कब्ज कर लिया जाता है। बंदे को कोई तकलीफ नहीं होती, बड़ी आसानी के साथ मौत वाकई हो जाती है। फिर उसकी रूह को फरिश्ते उठाते हैं और इल्लीईन जन्नत की कैरियों में से कैरी, जिसका तस्कर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह मुतफ़िफ़ीन में कर दिया, उस कैरियों में से कैरी में उसकी जन्नत को ले जाकर हमेशा हमेशा के लिए खुशखबरी सुनाई जाती है। अब तुम यहां क़यामत के सुबह तक इत्मीनान से रहना। दूसरे आदमी के बारे में अल्लाह के नबी ने बताया, सोच लो ये जुमला कहने से पहले कि देखा जाएगा, क्या देखा जाएगा, तुम गौर करो इस बात पर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो आदमी मेरी सुन्नतों का मजाक बनाएगा, ये सर को अल्लाह के अलावा किसी और के दर पर झुकाएगा, अल्लाह ने जो हराम कर दिया है उसको हलाल समझकर खा लेगा। गर्ज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ऐसे मुजरिमों के लिए जब फरिश्ता आता है रूह कब्ज करने के लिए तो उसके सराने खड़ा हो जाता है। गौर करो, मरने वाले पर तुम गौर करके ये ताबीर लगाई जा सकती है। हमने देखा कई लोगों को जिनकी आंखें चढ़ गई थी ऊपर तक, जो इत्मीनान से मर गए, उनको तो खामोशी से मौत आ गई। लेकिन जो अल्लाह के कानून में गड़बड़ करने वाले थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी रूह को आंखों के जरिए से निकालता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब फरिश्ते उनके सराने आकर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि बदखुमाश रूह, अरे बदमाश रूह, अरे अल्लाह की मुखालिफ चलने वाली रूह, अरे नबी के खिलाफ करने वाली रूह, अब निकल बाहर इसके जिस्म से, हम तुझे लेने के लिए आए हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब ये जुमले उस मरने वाले के सामने पेश किए जाते हैं तो अल्लाह ताला उसके नरखरे में प्यास पैदा कर देता है। प्यास भी ऐसी कि समंदर पी जाए तब भी बस ना हो, सख्ती की प्यास उसे लगने लगती है। इधर फरिश्ते जुमला कहते हैं, वो मरने वाला फरिश्तों से कहता है कि देखो ये फरिश्तों, एक दो चुल्लू पानी पिला दो, बड़ी सख्ती की प्यास लगी है, बड़ा परेशान हूं, दो चुल्लू पानी पिला दिया जाए। फरिश्ते खामोश, अल्लाह के हुक्म के पाबंद। जब फरिश्ते खामोश हो जाते हैं, शैतान बाजू आ जाता है और कहता है तुझे पानी ही चाहिए, ये लोग तेरे मसीहा नहीं है, मैं तेरा मसीहा हूं, मैं तेरा दोस्त हूं, तेरी मुश्किल के टाइम काम पे आ गया हूं, बोल क्या चाहिए तुझे। वो कहता है प्यास बड़ी सख्ती की लगी है, दो चुल्लू पानी मुझे पिला दिया जाए। शैतान कहता है देख पानी इधर, पलट करके वो मुर्दे को पानी बताया जाता है, एक समंदर का समंदर है ठाटे मारता हुआ। वो कहता है मरने वाला आदमी, इसमें से सिर्फ दो चुल्लू पानी पिला दो ताकि वो मौत की सख्ती मेरी कम हो जाए और मेरी ये हलक जो प्यास से सूख रहा है उसमें कम से कम तरी आ जाए। शैतान कहता है जरूर पिला दूंगा, दो ने दस चुल्लू पिला दूंगा, लेकिन एक शर्त करनी पड़ती है। वो शर्त क्या होगी? वो शैतान कहेगा तू ये कहे कि सारी जिंदगी तू मेरे हुक्म पर अमल किया है। अल्लाहु अकबर। गौर करो मरने से पहले क्या होना है, किसका मुकद्दर क्या होगा, अल्लाह वाला बिस्सवाब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा पिक्चर हमारे सामने बता दिया, पूरी तस्वीर खींच के बता दी। वो शैतान को देखता है इंसान और कहता है मारे गनीमत के प्यास तो फरिश्ते नहीं बुझा रहे, लिहाजा इसकी ही मदद ले ली जाए। ये कौन करेंगे? जो दुनिया में परेशान होते थे तो इनकी उनकी मदद में मुंह मारते थे ना, कभी अलमदद गौसे आजम मदद कर दिया, कभी अजमेर शरीफ वाले मदद कर दिए, तो कभी खानदान के बुजुर्गों ने मदद कर दी। ये जो लालच लगाने वाले रोग होते थे ना, अभी भी उनकी जबान पर यही निकलेगा, ये फरिश्ते नहीं सुनेंगे, ये मेरी मदद को आ गए, ये मेरी मदद के लिए काफी है। इंसान से कहा जाएगा तो कह देंगे कि तू सारी जिंदगी मेरी बात पर अमल किया है, वो बंदा क्या करेगा, पानी को देखेगा, प्यास सता रही है, एक तरफ सवाल है एक तरफ रूह निकलना है, परेशान पशेमान होगा और उसके बाद कहेगा कि बेशक तू जो कह रहा है तेरी बात को मैं मानता हूं कि मैंने सारी जिंदगी अल्लाह और उसके रसूल को छोड़कर तेरी ही बात पर अमल किया है।
जब यह जुमला उसकी जबान से निकलेगा वो पानी भी गायब हो जाएगा, वो शैतान भी गायब हो जाएगा। अब फरिश्ते कहेंगे ऐ बदखुमाश रूह निकल बाहर। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो रूह नहीं निकलेगी, उसके जिस्म के हर आज़ा में वो घूमती रहेगी, कभी इधर भागेगी कभी इधर भागेगी कभी इधर भागेगी कभी सर में आएगी लेकिन बाहर नहीं निकलेगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि वो फरिश्ते अपने पंजों को आगे करेंगे, जिनके पंजों के नाखूना लोहे के बड़े बड़े होंगे, और उस रूह के बारे में कहा जाएगा इसका मुंह खोलो, जो एक फरिश्ता उसका मुंह खोलेगा और वो सख्त हाथ को लेकर उसके गले में जहां प्यास लग रही थी वहां से उसके जिस्म में फैलाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक थारदार एक कांटियों का झाड़ हो और झाड़ के ऊपर तुम मलमल का कपड़ा डाल दो और उसको बड़ी ताकत के साथ में खींच लो, जैसा वो कपड़ा तार तार फट फट कर निकलता है उसकी रूह सख्ती के साथ में उसी तरह से निकाली जाने वाली है। क्या कहता है इंसान, सुधर जाओ देखा जाएगा, समझ जाओ देखा जाएगा, शिर्क मत करो देखा जाएगा, बिदत मत करो देखा जाएगा, शादी में बाजा मत रखो देखा जाएगा। अल्लाहु अकबर, एक मुजरिमाना जुमला मुसलमानों की जबानों पर आ गया। आज अब इंसान मर जाता है ये देखा जाएगा जुमला उसका पीछा नहीं छोड़ने वाला। इससे बेहतर यह है कि जो अल्लाह और उसके रसूल का कानून आ जाए, उसका फरमान आ जाए, उसका हुक्म आ जाए, उसका तरीका आ जाए, दुनिया की हर वो चीज को हम छोड़कर अल्लाह और उसके रसूल के कानून की तरफ अगर आ जाए तो बहुत बड़ी कामयाबी होगी और हमारी रूह को हमारे पैरों के जो है ना अंगूठों से निकाला जाएगा। अब जो आदमी यह समझेगा कि चलो भाई अभी उम्र क्या है, अभी तो जवान हूं, थोड़े 50 साल हो गई मेरी उम्र, अभी शादी भी करना है, बच्चे पैदा करना है, बड़े करना है, अच्छी जिंदगी गुजारना है, अब अगर चेहरे पर दाढ़ी रखकर निकलूंगा तो लोग अंकल कहेंगे, लेकिन जो खयामत का जंगल है उसको भूल गया इंसान, जहन्नम का जो जंगल है उसको भी भूल गया इंसान। अब जब कहा जाता है मियां जवानी की इबादत कबूल, जवानी की सुन्नत कबूल, जवानी का जिक्र अस्कार कबूल, तो पलट कर वो नौजवान कहेगा कि देखा जाएगा। अब वो देखा जाएगा कहां तक पीछा कर रहा है वो बताना चाह रहा हूं मैं। एक दफा जिंदगी में इंसान ने कह दिया कि देखा जाएगा, मौत की सख्ती में मुब्तला कर दिया गया, खबर में दफना दिया गया, फरिश्ते आ गए मुनकिर और नकीर, पूछा गया मन रब्बू का लादरी, मन दीनू का लादरी, मन नबीयू का लादरी, पूछा जाएगा तेरा रब कौन लादरी, मुझे नहीं जानता, मैं नहीं जानता उसको, क्यों पूछा जाएगा तेरा इस्लाम क्या है, वो कहेगा मैं नहीं जानता उसको, क्यों माजरा क्या है, पूछा जाएगा तेरे दरमियान में जो नबी भेजे गए थे तेरे उनके बारे में तू क्या जानता है, वो शख्स कहेगा कि लादरी मुझे नहीं मालूम है। क्यों कहेगा आदमी ये, इसलिए कि इसने जमीन पर चलते हुए एक जुमला कहा था देखा जाएगा, और अपने आप को यहूद और नसारा के हवाले कर दिया था। जब अल्लाह की तौहीद को जमीन पर समझा नहीं, अल्लाह की तौहीद क्या है जानता नहीं, तमाम दर जिंदगी शिर्क में गुजार दिया, रब की रुबूबियत को नहीं पहचाना, और फिर नाम अब्दुल्लाह भी रख लिया, उमर भी रख लिया, अबू बकर भी रख लिया, फलाना भी रख लिया, खानदान का रख लिया, पानदान का रख लिया, हर नाम इसके पास आ गया, और इंसान समझ रहा है कि मैं नाम की बुनियाद पर जन्नत में चले जाऊंगा, किसी के नस्ब की बुनियाद पर, मेरा सिलसिला तो उनसे चलता है भाई उससे जन्नत में चले जाऊंगा, किसी का ख्वाब है, कोई तो समझता है कि बस इनका प्याला पी लिया हूं जन्नत में चला जाऊंगा, किसी का ख्वाब है, बस कोई समझता है कि महीने में एक मरतबा, 8 दिन में एक मरतबा, 15 दिन में एक मरतबा हजरत की खत्म बोसी हो जाती है जन्नत में चला जाऊंगा, इसका ख्वाब है, कोई तो यह समझता है कि कुरान पढ़ने की जरूरत क्या है भाई, कुरान पढ़ना आलिमों का काम है, मेरा काम तो नहीं है, बस कुरान आलिमों के हवाले कर दो मैं तो नहीं पढ़ूंगा कुरान, ऐसे लोग, ये तमाम तर चीजें ऐसे लोगों के लिए मुकद्दर कर दी गई है। अब खबर में दफना दिया गया, खबर में सवाल जवाब हो गए, अब क्या देखा जाएगा बताओ, क्या देखा जाएगा, क्या ठंडी देखी जाएगी,
क्या जन्नत की हवाएं देखी जाएगी, क्या बेहतरीन फर्श देखा जाएगा, बेहतरीन बिस्तर मुकद्दर बनेगा? नहीं, वहां समझ में आएगा, देखा जाएगा क्या था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब कोई आदमी यह जवाबात दे देता है और जवाबात में फेल हो गया तो फरिश्ते एक सांप को मुकद्दर बना देते हैं, उसके लिए खतरनाक सांप मुकर्रर कर दिया जाता है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं उस सांप की हैयत और शक्ल भी बता दी गई। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि चिकना सांप जिसके जिस्म पर कोई नक्शो निगार नहीं होगा, एकदम चिकना सांप उसके ऊपर मुकर्रर कर दिया जाएगा। वो सांप उसके ऊपर जब मुकर्रर कर दिया जाएगा उसके मुंह से आग निकलती रहेगी, और वो सांप जब लोग हटकर चले जाएंगे वो सांप उसके करीब आ जाएगा, अल्लाह के हुक्म से वो सांप उसको ठन मारेगा उसके ऊपर। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान जमीन के आखिरी हिस्से तक धस जाएगा, एक चीख मारेगा धस जाएगा, फिर उसे उठाया जाएगा, फिर खबर में बराबर कर दिया जाएगा। ये कब तक होने वाला है? मुद्दत है इसकी कोई? 8 दिन, 15 दिन, महीना भर नहीं, कयामत की सुबह तक उसके साथ ये मामला होने वाला है। कयामत की सुबह तक वो सांप उसे डसता रहेगा, यही हाल होगा, फिर यह अजाब चलता रहेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फरिश्तों को हुक्म दिया जाएगा लाओ जहन्नुम की आग, 100% प्योर आग बिछा दी जाएगी खबर में। मुर्दे से कहा जाएगा तेरा मुकद्दर है ये, काश तो हमारी बात जमीन पर चलता हुआ मान लिया होता तो बेहतर होता, जमीन पर हमने तुझे तमाम इख्तियारात दिए थे, उन इख्तियारात में हमारी बात को मान लिया होता तो बेहतर होता, एक रसूल को हमने तुम्हारे दरमियान में भेजा उसकी बात को तुम मान लिया होता तो बेहतर होता, एक किताब सारी जिंदगी पढ़ने के लिए हमने तुझे दी थी, 10-10, 20-20 नहीं थी, 50-60 नहीं थी, एक किताब हमने तुम्हारे दरमियान में दी थी, काश तू एक किताब को पढ़कर समझ लिया होता तो बेहतर होता, आज तेरा मुकद्दर यह नहीं बनता। आग बिछा दी जाएगी, उस पर लिटा दिया जाएगा, आग का गिलाफ लाया जाएगा, आग की रजाई बनाकर उस पर से जो है ना उसको जो है लपेट दिया जाएगा, वो बंदा चीखेगा चिल्लाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उसकी उस चीख को सिवाय चरिंद परिंद के जिन और इंसान नहीं सुन सकते। अल्लाहु अकबर। जरा सोचो तुम, क्या मुकद्दर है मेरा और आपका, क्या जिंदगी है मेरी और आपकी, कितना मुजरिमाना जुमला मेरे पास और आपके पास आया। वो सहाबाए किराम थे, इस्लाम को बचाने की खातिर कहते थे जो होगा देखा जाएगा। आज मैं अपने को अपना आपको जहन्नुमी बनाने के लिए, अपने आप को अजाब का खबर का मुस्तहक बनाने के लिए, मैं अपने आप को बागी बनाने के लिए, मैं आपको इस्लाम का गद्दार बनाने के लिए मैं कह रहा हूं कि देखा जाएगा। गौर करो, क्या जिंदगी मेरी और आपकी है, क्या हो रहा है आखिर, क्या करना चाहिए था, क्या कर रहे हैं हम, क्या होना चाहिए था, क्या हो रहा है, क्या सीखना चाहिए था, क्या सीख रहे हैं, क्या बोलना चाहिए था, क्या बोल रहे हैं, क्या फैलाना चाहिए था माशरे में और क्या फैला रहे हैं। और करो दोस्त, ये जुमलों को छोड़ने की जरूरत है मुझे और आपको, वरना कोई मुसलमान इस बात की गवाही दे सकता है कि नहीं भाई अल्लाह चुप बोला तो चुप मजाक से बोला होगा, कोई बोल सकता है क्या? कोई बोल सकता है? नबी ने जो बातें बताई हैं वो बातें सिर्फ डराने के लिए बताए, भाई कौन करता है ऐसा, नौज़ बिल्ला, कोई ऐसा मुसलमान बोलेगा? बोलेगा कोई नहीं, बोल सकता दोस्त कोई नहीं बोल सकता। और ये बातें जिस तरह से सूरज मुकम्मल आबो ताब के साथ पूरी दुनिया को रोशन कर देता है, उसी तरीके से अल्लाह और उसके रसूल की बातें भी तमाम दुनिया से बुराई को खत्म करने के लिए काफी है, बशर्ते कि मैं समझूं उसको, बशर्ते कि मैं मानूं उसको, बशर्ते कि उन बातों को उन अमल को मैं अपने सीने में जगह दूं, बशर्ते कि मैं पक्का सच्चा मुसलमान बन जाऊं, बशर्ते कि मैं अल्लाह उसके रसूल के कानून का पाबंद बन जाऊं, बशर्ते कि मैं खानदानी मंसूबाबंदी को खत्म कर दूं, बशर्ते कि मैं बाप दादा के दीन को खत्म कर दूं, बशर्ते कि मैं कुरान हदीस का पाबंद बन जाऊं, बशर्ते कि मैं नफसानी ख्वाहिशात की गुलामी की जंजीरों से बाहर आ जाऊं, जब तब हम अल्लाह और उसके रसूल के कानून के पाबंद बन जाएंगे तो इंशाअल्लाहुल अजीज फिर देखिए कि अल्लाह ताला मुसलमानों को कभी लावारिस नहीं छोड़ेगा इंशाअल्लाह।
मुसलमानों को कभी लावारिस नहीं छोड़ेगा इंशाअल्लाह। मसला सिर्फ क्या है? मसला सिर्फ यह है कि ना तो हम कुरान पढ़ते हैं, ना तो हदीस का हमारा मुताला है, ना नबी की सीरत को जानते हैं, ना तो फराइज से वाकिफ, ना नवाफिल से वाकिफ, ना सुन्नतों से वाकिफ, ना जिक्र असकार से वाकिफ। फिर भी एक जिंदगी है जो मेरी और आपकी गुजर रही है, रोज खा रहे हैं, रोज कमा रहे हैं, कमाई में बरकत होने का दावा हो रहा है, वो कमा लिया, ये कमा लिया, उधर चला गया, इधर चला गया, बस चल रही है एक जिंदगी जो अल्लाह की रहमत से मुकम्मल हो रही है, लेकिन इंसान अपनी आखिरत से गाफिल हो गया है। मरने से पहले पहले मेरी और आपकी जिंदगी में अगर इस्लाम नहीं आता, मेरी और आपकी जिंदगी में इस्लाम की तालीमात नहीं आती, तो फिर याद रख लेना दोस्त, इस बात को चेतावनी है अल्लाह उसके रसूल की तरफ से, चेतावनी अल्लाह उसके रसूल की तरफ से, जो कोई इस्लाम के करीब में नहीं आया, इस्लाम नहीं सीखा, इस्लाम नहीं समझा, मौत जिसकी सख्ती में डाल दी गई, वो पशेमान हो गया, वो परेशान हो गया। आइए इंशाअल्लाह अज़ीज़, एक आखिरी बात कहते हुए मैं अपनी बात को खत्म कर दूं इंशाअल्लाह। उस शख्सियत के तस्करे को मैं सुनाना चाहता हूं आपको, जिस पर मेरा और आपका ईमान है, जिसको मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा जाता है, जिसको तमाम अंबिया का सरदार बनाया गया, जिस पर कुरान का नुज़ूल किया गया, जिसको दुनिया में सबसे पहले आखिरी में दुनिया में भेजा, लेकिन जन्नत में सबसे पहले दाखिले का हुक्म दिया गया, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या कहते हैं? कभी ना सुना होगा ना कभी पढ़ा होगा दोस्त, इसलिए कि हमारे दिल बड़े मजबूत हो गए हैं, हम निडर हो गए हैं, हम गाफिल हो गए हैं, तभी तो किसी बात का हमारे सीने पर असर नहीं होता, किसी बात की तरफ लपक कर नहीं आते, किसी बात की तरफ हमारा जहन नहीं जाता। ये उस वक्त की और उस शख्सियत का वाकया मैं आपको सुना रहा हूं, मौत की सख्ती के बारे में बतलाने जा रहा हूं मैं आपको। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अय्याम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चल रहे हैं। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर जाने वाले हैं, रफीक आला से मुलाकात होनी है, अब नबुवत का सिलसिला खत्म किया जाने वाला है, अब बिलाल अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पर उंगली उठाने वाला नहीं है, तमाम सहाबा के इस दरमियान से नबी को उठाया जा रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार, जिस्म तप रहा है, सर का दर्द सता रहा है, पेट का दर्द सता रहा है, अल्लाह के नबी परेशान है, लेटे हुए हैं, अचानक अल्लाह के नबी की आंख खुल जाती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मेरी बेटी फातिमा को बुलाया जाए। फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा को बुलाया गया, फातिमा रजी अल्लाह तआला आकर बैठी, अल्लाह के नबी ने इशारे से कहा अपना कान मेरे मुंह के पास लाओ, कान मुंह के पास लाया गया, अल्लाह के नबी ने कुछ कहा, फातिमा रजी अल्लाह तआला ने रोना शुरू कर दिया। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारे से कहा तुम्हारा मेरा कान, तुम्हारे कान फिर लाओ, मैं तुम कुछ कहना चाहता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब कान किया गया, अल्लाह के नबी ने कुछ फातिमा रजी अल्लाह तआला ने से कहा, फातिमा रजी अल्लाह तआला मुस्कुराने लगी, अल्लाह अकबर, चंद मिनटें उन गुजर रही थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा या अल्लाह, ये मौत की सख्ती से मोहम्मद को बचा ले, मौत की सख्ती मोहम्मद बर्दाश्त नहीं कर सकता, या अल्लाह मुझे बचा ले मेरे रब, मैं मौत की सख्ती में आ गया हूं, मेरी रूह को जल्दी आसानी से निकाल लेना। कौन कह रहा है दोस्त? ये वो नबी जिसके जरिए से मैं आप मुसलमान हैं, वो नबी जिसके जरिए से मुझे और आपको जन्नत मिलने वाली है, वो नबी कह रहा है कि अल्लाह मौत की सख्ती से मेरी हिफाजत फरमा लेना, मौत की सख्ती से मेरी हिफाजत फरमा लेना, मौत की सख्ती से मेरी हिफाजत फरमा लेना। और आज जरा गौर करो दोस्त कि मैं और आप मौत से कितने गाफिल हैं, मेरे और आपके पास मौत का कुछ खौफ है? कभी याद किया है अकेले में बैठ के मौत को? कभी सोचा है कि मेरी मौत कैसी होगी? आसानी से मैं मर पाऊंगा भी नहीं,
या अल्लाह ताला मेरे को मुझे सख्तियों में तो ना डाल देगा, कहे मेरा मुकद्दर जहन्नम तो नहीं बन रहा है। क्या कभी सोचा है दोस्त इस मामले में? न औरतें सोचने के काबिल रही, ना मर्द सोचने के काबिल रहा। इसलिए क्यों ये तमाम चीजें क्यों पैदा हुई? इसलिए कि मेरे और आपके सीने में आज दुनिया की मोहब्बत घर कर गई है, माल और जर की मोहब्बत घर कर गई है, नस हस का शौक और फिक्र मेरे दिल के अंदर बस गया है। मेरी फिक्र आखिरत से खत्म हो गई, मेरी फिक्र जहन्नम की वादियों से खत्म कर दी गई, मेरी फिक्र जन्नत की खुशखबरियों से दूर कर दी गई। आज मैं एक जिंदगी गुजार रहा हूं तो एक जिंदा लाश बनकर जिंदगी गुजार रहा हूं। एक जिंदा लाश है जिसको किसी चीज का एहसास नहीं कि मेरा मुकद्दर जन्नत बनेगी या जहन्नम। मैं फिक्र में से भूल गया, मेरी फिक्र ये खत्म हो गई। यह फिक्र मेरी जब खत्म हो गई तो तमाम तर बुराइयां मेरे और आपके दरमियान में आने लगी, मुस्लिम माशरे के अंदर आने लगी, और मुस्लिम माशरा बिखरने लगा, मुस्लिम माशरा बिखरने लगा, मुस्लिम माशरा बिखरने लगा। बिखर बिखर कर यहां तक आ गया है कि आज एक मुसलमान के सामने कुरान की आयतों से लेकर अहादीस को रखा जाता है, तमाम चीजें खोल खोल कर बयान कर दी जाती है। तमाम तर बातों को सुनने के बाद एक मुसलमान कहता है कि इनो कोसी जमात के है। जुल्म है ये, इस्लाम पर जुल्म, अल्लाह पर जुल्म, अल्लाह की किताब पर जुल्म, नबी की तालीमात पर जुल्म, सहाबा की तालीमात पर जुल्म, अपने आप पर जुल्म है ये कि जिसके सामने कुरान और हदीस पेश कर दी जाए वो आदमी पलट कर ये पूछे कि न कौन सी जमात के हैं। आज ये हाल हो गया मेरा और आपका, मेरा और आपका ये हाल हो गया है। इसीलिए कि मैं और आप इस्लाम को सिर्फ अपनी जबान की नोक तक इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे भाइयों का ये गुमान है, बहुत सारे लोगों का ये गुमान है, अब भाई जो जो है कर लो, ज्यादा पढ़े ज्यादा सुने ज्यादा सीखे तो ज्यादा अमल करना पड़ता। बहुत सारे लोगों का यह भी गुमान है। क्या ये गुमान से ये अल्फाज से जन्नत मिलेगी? नहीं मिलेगी दोस्त, नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी। आ जाइए, मुल्क के हालात रोज बारोज तब्दील हो रहे हैं, अंदाजा कर रहे हो तुम कुछ बात का? कुछ अंदाजा भी है तुम्हें? नहीं। इसलिए अंदाजा नहीं है दोस्त कि तुम सिर्फ रोज सुबह को, मैं कहता हूं, कोई ऑफिस को जाता है, कोई काम पर जाता है मजदूरी के लिए, किसी का खुद का कारखाना है, किसी का खुद का जाती बिजनेस है। अब एक आदमी रात को सो रहा है तो सुबह में बिजनेस की फिक्र रख के सो रहा है, कल क्या करना है मुझे, कल तक जिंदा रहेगा या नहीं रहेगा इसकी फिक्र खत्म हो गई। फिक्र यह कर रहा है कि कल मुझे क्या करना है, किसको पैसे देना है, किससे पैसे लेना है, माल कहां से मंगाना है, कहां भिजवाना है, कितना माल बाकी है, कितना माल बेचूंगा, कल बिकता कि नहीं बिकता कि। एक तो ये फिक्र, एक आदमी को नौकरी की फिक्र कि देर से जाऊंगा तो सेठ निकाल देगा, दस मिनट पहले चले जाओ, रात को देर से आए तो क्या हुआ, नौकरी चले गए तो कैसा, एक आदमी की यह फिक्र। तो गर्ज मुसलमान उम्मा जो है इसी लम्हे फिक्र के अंदर दाखिल कर दी गई। अब इसे दुनिया के हालात से क्या लेना देना, मुल्क के हालात से क्या लेना देना, मुसलमानों के हालात से क्या लेना देना, इसकी फिक्र ही खत्म हो गई, इसकी सोच ही खत्म हो गई। ये सोचता ही नहीं कि अभी हालात जो मुल्क में तब्दीली ला रहे हैं, नए नए कानून बनाने की फिक्र में है, किस तरह से मस्जिद को मिसमार किया जाए ये फिक्र जो है पैदा की जा रही है, किस तरह से मुस्लिम उलमाओं को कैद खानों में बंद किया जाए इसकी फिक्र चल रही है, किस तरह से मुसलमानों को हराम खिलाया जाए इसकी फिक्र चल रही है, किस तरह से नौजवानों को शराब का आदि बनाया जाए इसकी फिक्र चल रही है, किस तरह से मुसलमान खानदानों के अंदर जिना को आम किया जाए इसकी फिक्र चल रही है, किस तरह से मुसलमानों के अंदर मौसीकी के निजाम को आम किया जाए इसकी फिक्र चल रही है। ये तमाम तर फिक्र दुश्मन लेकर रोज तुम्हारे दरमियान में काम कर रहा है, और एक मुसलमान बेचारे को पूछा जाए भाई कुछ जानते हो क्या नहीं जानते हो, तो मुसलमान कहेगा कि मुझे तो कुछ नहीं मालूम है। फिर क्या जिंदगी है तेरी? है नबी की उम्मती, अल्लाह के बंदे क्यों भेजा गया तुझे दुनिया में आखिरी उम्मत बनाकर? हो सकता है तुझे यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्मत बना देता अल्लाह ताला,
हो सकता तुझे मूसा अलैहि सलाम की उम्मत बनाया जाता अल्लाह ताला। ये मसलहत है अल्लाह रब्बुल इज्जत की कि अल्लाह ताला मुझे और आपको अपने मसलहत के तहत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया है। इसलिए उम्मत में पैदा फरमाया है कि ये नबी आखिरी या उम्मत भी आखिरी, लेकिन दुनिया में बिगाड़ जरूर होगा, बिगाड़ पैदा होगा। हर दौर में हर बिगाड़ के वक्त हम नबियों को भेजा करते थे, अब नबियों का सिलसिला बंद हो गया, वो नबियों की जिम्मेदारी मेरे नबी की उम्मत ही जो है ना अपने खांधों पर ले लेगी, माशरे से बुराई को खत्म करेगी, अच्छाई को गालिब करेगी, एक अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाएगी। ये जिम्मेदारी देकर तुमको आखिरी उम्मत बनाया गया था और तुमने ये जिम्मेदारी ले भी ली और ले लेकर ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा भी पढ़ लिया, कुरान को अपने घर में भी रख लिया, अहदीस तुम्हारा मुकद्दर बन गई, हय्याल सलाह हय्याल फलाह का नारा तुम्हारा मुकद्दर बना दिया गया, एक घर को बनाकर अल्लाह का घर बना दिया गया, वहां आकर तुम फ्री में वजू बनाते हो, फ्री में फैन इस्तेमाल करते हो, फ्री में लाइट इस्तेमाल करते हो, फ्री में नमाज पढ़ करके जाते हो, उसी के जरिए से अल्लाह ने तुम्हारा मुकद्दर जन्नत बना दिया, लेकिन तुमने अपनी जिम्मेदारी को पीठों पीछे डाल करके कहा कि मैं किसी को सुधारूंगा नहीं, मैं किसी को बताऊंगा नहीं, मैं बुराई को मेटूंगा नहीं, मैं अच्छाई को कायम करूंगा नहीं, मैं एक अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाऊंगा नहीं, मैं खुद कुरान नहीं पढ़ूंगा, दूसरों को भी कुरान से दूर कर दूंगा। यह सिफत मेरे और आपके अंदर पैदा हो गई जिसकी बुनियाद पर एक खड़े रहकर पेशाब करने वाला आदमी मुसलमानों पर मुसल्लत कर दिया गया, एक शराबी जुवारी जानी आदमी तुम्हारा हुक्मरान बना दिया गया, तुम्हारे उस हुकूमत के तहत तुमको मानने पर मजबूर किया गया, जो जियो पास होगा तुम मिनोन तस्लीम करने पर मजबूर किया गया। ऐसे कई वाकयात हैं दोस्त, ऐसे कई हालात हैं, फिर भी अल्लाह का एहसान अजीम यह बताता हूं मैं तुम्हें कि हम हैदराबाद के उम्मती हैं, हम हैदराबाद के मुसलमान हैं, सर उठाकर कुछ बोलने के काबिल भी हैं, सीना तान कर चलने के काबिल भी हैं, दुश्मन को आंख दिखाकर डराने के काबिल भी हैं। लेकिन जरा तुम यहां से निकलकर कभी महाराष्ट्र का एरिया का जो है ना कभी दौरा करो, कभी तुम यूपी के एरियों का दौरा करो, कभी तुम गुजरात के एरियों का दौरा करो, कभी तुम कोई और इलाके का तुम दौरा करके देखना, वहां के मुसलमानों की हालत जार क्या बनाई जा रही है आज, तुमको इल्म ही ना इसका। मैं तड़प रखता हूं, मैं देखकर आता हूं, आपके सामने रखता हूं, क्यों? इसीलिए कि कम से कम ये हैदराबाद के मुसलमान बेचारे नौजवान कल सुबह कल के निकलने हुए सुबह के सूरज के साथ अपनी जिंदगी में एक इनकलाब बपा कर ले इंशाअल्लाह। लेकिन क्या होगा ये सुनने तक बड़ा अच्छा लगेगा दोस्त, ये इंशाअल्लाह सुन सुनकर, मेरी उम्र भी 52 साल की हो गई आज, वाकई बता रहा हूं 52 ईयर्स की मेरी उम्र हो गई, यही सुनते सुनते मुस्लिम माशरे कहते हैं इंशाअल्लाह माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह कह देने से सब कुछ अगर हो जाता तो मैं इंशाअल्लाह कल अमेरिका का प्रेसिडेंट बन जाऊंगा, हो जाएगा? नामुमकिन सी बात है दोस्त, हजार करोड़ मरतबा भी इंशाअल्लाह बोले तो नामुमकिन सी बात है ये। इसीलिए कि तुम्हारी हैसियत क्या है पहले वो देखो, उसके बाद में बोलो। नहीं सुधरने का पूरा, नहीं सुधरने का पूरा इंतजाम है, पूरा तरीके से मुसम्मम इरादा है। अरे क्या भाई दाढ़ी छोड़ो कर रहे हो, अब क्या होता है, क्या है, क्या है? टखने के ऊपर पंचा रखोगे थे लोग क्या बोलेंगे मालूम, नमाज पढ़ लोगे थे भाई पढ़ेंगे ना रहो, अभी से क्या है, हमारे बाबा थोड़े पढ़े थे उम्र में, अम्मा को भी नहीं आता हमारी नमाज पढ़ने, और कुरान पढ़ोगे थे, टाइम किसके पास है भाई, उनका क्या है ठहर के रिसीव बोलते रहते, टाइम किसके पास है बोलो तुम, उनको तो मालूम है ना, बस सुबह में निकलता हूँ 9 बजे, आता हूँ रात में 12 बजे, अब आके क्या है सारा दिन का थका मांदा रहता हूँ, जरा दो निवाले खा के एक घंटा टीवी देख लेता हूँ, देखो बस फिर सो जाता हूँ, फिर सुबह के नौकरी को चले जाता हूँ, टाइम किसके पास है बॉस, अंदाजा तो देखिए ना हैदराबादी लैंग्वेज है ये पूरी है, टाइम किसके पास है? अरे तुमको दुनिया में अगर इस्लाम सीखने के लिए टाइम नहीं मिलेगा ना, तो खबर में चीखा मारने के लिए भी तुमको कोई मोहलत नहीं दी जाएगी, याद रख लो मेरी बात, जहन्नुम में इतना टाइम मिलेगा, प्यास लगेगी तो खौलता हुआ पानी पेश कर दिया जाएगा, इतना टाइम मिलेगा कि जैसे तुमको कुछ पीने की जरूरत पड़ जाएगी तो तमाम तर इंसानों से निकला हुआ खून और पीप आग में पका पका कर लाकर कहेंगे ये पी लो, जब बहुत टाइम मिलेगा पीने के लिए, अगर आज तुमको टाइम नहीं मिलता तो। ऐसे कितने भाई है मेरे जिनसे मैं हमेशा कहता हूं अगर तुम्हारे पास 2 घंटे का अगर वक्त है 2 घंटे तुम इस्लाम के लिए निकालो, कौन निकालता है? है नहीं, 2 घंटे का टाइम रहेगा जरूर, या तो होटल के टेबल पर जाएगा, या बेकार की गुफ्तगू में जाएगा, या तो कोई दूर का दोस्त याद आ जाएगा,
20 किलोमीटर दूर। अरे बुद्धिन हुआ भाई, नहीं जाके क्या है, भुट्टे में भी चलो, जरूरी क्या है, हासिल है इससे नहीं या नहीं। तो एक चीज याद आ गई कि नहीं नहीं भाई, कोई नई होटल खुली गई, खाना बड़ा अच्छा मिल रहा है, चलो आज खाना वहां का। इससे ज्यादा क्या है मुसलमान के पास दोस्त है, कुछ कुछ है आपके पास प्रोग्रामिंग माशरे को सुधारने की, माशरे को बनाने की, माशरे को लेके चलने की, इस्लाम की साख जो खो रही है उसको फिर से तामीर करने की है कोई नहीं। कई कई हेडिंग्स, कई कई न्यूज चैनलों पे, कई कई अखबारात के अंदर मुसलमानों के मुतालिक, इस्लाम के मुतालिक बहुत कुछ छापा जा रहा है, सुनाया जा रहा है, आ रहा है। आदमी बागे दरा जो है चैनल के ऊपर, माइक के ऊपर ठहर कर सब कुछ बोल रहा है। क्या तुम्हारे अंदर ये इतनी सलाहियत है कि उसकी बात का जवाब बात से दे सको तुम? है तुमको खुदने वाले तो क्या जवाब देंगे दोस्त, क्या जवाब देंगे? तो ये शक्ल, ये आदत, ये तरीका, ये फितरत, ये अंदाज, ये सोच, ये फिक्र लेकर मैं दमी के दस्ते हक पर से कौसर का प्याला भी ले लूंगा, जन्नत में भी चला जाऊंगा। खाबे खरगोश बोलते हैं उसको, नहीं मालूम है ना? खरगोश और तामेल का किस्सा मालूम नहीं? मालूम है तो सुनाए, तो आखिरी मरतबा सुन लेके जाओ। तामेल और खरगोश में जो है दौड़ का मकबरा होता, मुकाबला, भागने के कौन तेज भागते देखेंगे। अब आपके अंदाजे से खरगोश तेज भागता, तामेल तेज भागता जी, सबको मालूम है। उसके बाद वो गफलत है। चलो अब दोनों में मुकाबला शुरू हुआ। खरगोश बोला है कहाँ था इन्हें, हमारे साथ था उन्हें, हम भी मुसलमान सुनते हैं, क्या होता देखा जाएगा यार, बोले तो हो जाता क्या, बोले तो हो जाता क्या, बोले तो हो जाता क्या, तो गुजरात पूरा चल गया। देखा जाएगा देखा जाएगा, बोले तो होता क्या, बोले तो म्यांमार में मुसलमानों की हालत कर दी है। अरे कौन क्या करता जी, सद्दाम की ताकत से वाकिफ नहीं है लोग, आज इराक का वालम कर दिए। देखा जाएगा भाई क्या कर लेते हैं फलस्तीन में, कौन क्या कर लेते, देखा जाएगा, होता फलस्तीन को खंडर बना दिए। देखा जाएगा शाम ताकतवर मुल्क है हमारा, खंडर हो गया। तो देखा जाएगा जितने भी अल्फाजों में मैं आपको गिनाऊं, मैं बहुत बड़ी तकरीर तैयार करा था, मैं शॉर्ट में कर दिया, बहुत देर हो जाएंगी, मैं तो पूरे बैनुल अक्वामी वाक़ियात को भी इसके अंदर रखा था, मुख्तसर सुना दे रहा हूँ आपके सामने। तो गर्ज कहने का मकसद यह है अजीजाने मोहतरम कि तुम्हारी सोच और फिक्र जो है ना पूरे तरीके से तबाह हो गई, तुम्हारा जज्बे पूरे मांद पड़ गए, सिक्कों के बस बिकने वाले कौम बन गई तुम। नहीं है, सोच लो, मेरी बात अगर गलत है तो मैं आपसे माफी चाहने का भी हक नहीं रखता, इसलिए कि जो मसले मैं आपको बतला रहा हूं मेरा नहीं है, मैं तो एक अच्छी फिक्र के जरिए से आपके सामने रख रहा हूं कि ये मेरी बिगड़ी हुई कौम कल इस्लाम के ताबे हो जाएगी, इस्लाम के परचम तले आएगी, ताकि मर्ज जितना ज्यादा होगा उतनी कड़वी दवा दी जाती है ना। तो खरगोश और तामेल में मुकाबला हुआ। खरगोश वाला इन्हें कहा था, मैं इतना भागने वाला ही नहीं, यूं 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 कहा था इन्हें, दोनों में मुकाबला। खरगोश क्या करा, भागते हुए जाके जहाँ तक हद थी बता दी गई थी वहाँ गया और बोला कि तामिल को आने बहुत देर भी थोड़ा सो के उठेंगे, बोला आराम से सो गया झाड़ के। ये बेचारा तामिल यूं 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 करके आगे उन्हें देखा, अरे इन्हें तो सो रहा बहुत अच्छा है, पलट जाओ बोला यहाँ से। उन्हें पलट के फिर मंजिल के करीब में था, खरगोश साहब उठे, अरे आया अभी चले गया अभी, मैं तो सो गया। अब उन्हें यूं यूं करे तक तामिल साहब जीत गए, हो गया, समझ में आया। तो मुस्लिम उम्मा भी ऐसी भाग के सो गई, कौन क्या कर लेते हमारा, कौन क्या कर लेते हमारा, कौन क्या कर लेते हमारा, नहीं पूरे हिंदुस्तान में गाय बंद हो जाएंगी भैया, नहीं बोलो के बंद होने से जो ना हमको क्या करना है, बल्कि हमको करना है करना है, इसलिए कि गाय का जो खुरेशी तबका है वो बेचारा उसके अलावा दूसरा काम नहीं कर सकता ना, उन्हें फिर उन्हें क्या करना, सोचा कभी तुमने बैठ के? हमारा मामला नहीं है भाई, हुकूमत का मामला होने कर ले तो मैं क्या करूँ, तुम्हारे तो सोच जाता किधर के खाली, मैं क्या करूँ भाई। अरे नहीं यार, सोच तू मेरे भाई के बारे में सोच कि क्या कानून बनाया जा रहा है तो कितने लोग उससे मुतासिर हो रहे हैं। है आपको मालूम होना चाहिए महाराष्ट्र के अंदर 40,000 लोग बेरोजगार हो गए इस वक्त, मालूम है आपको ये बात मालूम? तुमको क्या मालूम बोला ना, हमें तुमको तो कुछ नहीं मालूम दोस्त, शाहरुख खान मालूम, सलमान खान मालूम, कैसा बिल्डिंग बनाना मालूम, छोटे छोटे औरतों के ब्लाउजों के ऐसे अस्तीना रखना मालूम,
छाती बड़ी रहने से क्या होता, औरत दिखता नहीं, मर्द की छाती छोटी रहती है मगर जान रहती है उसके पास, कौन बता दिया कि क्या है कि यूँ हो गए पूरे, जहाँ देखो दावतों में भी आते यूँ, अरे पता नहीं क्या हो गया समझ के बाहर ही है, इससे क्या होता, पिंजड़ी देख कितनी है तेरी, टखना देख कितना है तेरा, तक बोल के चलते चलते जूते से मर दिए तो बढ़ जाता होगा पूरा जिसम को लेकर नीचे, ऊपर इतना बड़ा नीचे इतना छोटा, हाथी भी देख के शर्माता होगा, खुशी नहीं मखलूक आ गई भाई बोल गए, उन्हें तो भी अच्छा है बेचारा ऊपर से नीचे तक मजबूत पूरा, ये क्या है यार, तकलीफ होती है भाई, दिल से निकलती है यार भाई, बहुत तकलीफ होती है, क्योंकि जिगर किसके पास भी नहीं है, याद रखो आप जिगर नहीं है, सिर्फ बातें होते हैं हमारे पास, बोलना कोई मामूली बात नहीं है, याद रखो आप ये, बोलने वाला एक होता, सुनने वाले 100 होते, 100 के 200 आँखें होती, 200 कान होते, समझ में ये बात, बोलने वाला एक ही होता जिसको एक जबान दो आँखें दो कान, लेकिन सुनने वाले 100 करें तो 200 आँखें 200 कान 100 जबान, अब ये 200 कान कहाँ तक क्या पहुँचाते हैं मुझे मालूम है इसका, 200 आँखें यहाँ देख कर कहाँ तक जो है देखते हैं उसका भी अंदाजा है मुझे, और ये 100 जबानें यहां से निकलकर कहां ठहर कर क्या पहुंचाते उसका भी अंदाजा है मुझे, तो बोलना कोई आसान बात नहीं है, जिगर रख के बोलना पड़ता है, हिम्मत रख के बात बोलना पड़ता है, ये बातें तो नहीं है हमारी के रात को एक साहब ख्वाब में देखे थे सुबह में उठे जन्नत मिल गई का खनी है ना, हमारे पास बातें ऐसे है क्या, नहीं नहीं हकीकत से ताल्लुक रखने वाली बातें इंशाअल्लाह, तो गर्ज कहने का मकसद ये है जिजाने मोहतरम कि हम इस्लाम के परचम तले आ जाओ इंशाअल्लाह, इस्लाम अमन का नाम है, भाईचारगी का नाम है, सुकून का नाम है, शांति का नाम है, एक दूसरे से गमखारी का नाम है, एक दूसरे के मिजाज पुरसी का नाम है, भूखे को खाना खिलाने का नाम है, मरीज़ को दवा दिलाने का नाम है, लंगड़े को चलना सिखाने का नाम है, पागल को दिमाग देने का नाम है, अंधे को आँख देने का नाम है, भूखे को खाना खिलाने का नाम है, नंगे को कपड़ा पहनाने वाले का नाम है, जिसको पैर में चप्पल नहीं है उसको चप्पल पहना कर चलाने वाले का नाम, इस्लाम इसका नाम है दोस्त, लेकिन क्या है बोलो आप, आज सबसे ज़्यादा खल्लाश परेशान मुफलिस गुर्बत वाला मज़हब अगर कोई है वो इस्लाम है, नहीं हालांकि सबसे ज़्यादा मालदार इस्लाम होना चाहिए था, है मुसलमानों के पास पैसा नहीं है, नहीं बोल रहा मैं आपको, इतना पैसा है मुसलमानों के पास अगर इकट्ठा कर दिया जाए तो आधा हिंदुस्तान खरीद ले सकते हैं इंशाअल्लाह, इतना पैसा है दोस्त, मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कुछ भी, याद रखिए आप, नहीं 4 डायमंड बेच दिया तो कितने पैसे आते उस कुछ मालूम है वो, क्योंकि मैं फिरते रहता हूँ देखता ना लोगों के पास, लेकिन मसला क्या है, बेकार ज़िंदगी जो पैसे गुजार ले रहे हैं खा ले रहे हैं पी ले रहे हैं सो जा रहे हैं उठ जा रहे हैं खत्म हो गया, ठीक है, तो लिहाजा आप लोगों से इल्तिमास है गुजारिश है अपील है डर और खौफ के माहौल से बाहर आ जाना, अल्लाह से डरोगे तो दुनिया का खौफ निकल जाएगा, दुनिया से डरोगे तो दुनिया के खौफ भी जो है ना दिल में बस जाएगा, अल्लाह का खौफ निकल जाएगा, और जिसके सीने से अल्लाह का खौफ निकल गया वो अल्लाह के हुदूदों से बाहर हो गया, अब जो अल्लाह के हुदूदों से बाहर हो गया उसका साथी शैतान बन जाएगा, अब आपके इख्तियार में है आप रहमान के बंदे बनना चाहते हैं या शैतान के बंदे बनना चाहते हैं, मेरा काम था आपके सामने खोल खोल कर साफ साफ तौर पर बता देना, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कुछ भी कहा गया है कहने वाले को सुनने वालों को सही तौर पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए, अल्लाह ताला इस्लाम समझने की तौफीक इनायत फरमाए, इस्लाम पर चलने की तौफीक इनायत फरमाए, कुरान पढ़ने की तौफीक इनायत फरमाए, कुरान पढ़कर समझकर दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक इनायत फरमाए, हैया अल सलात हैया अल फलाह पर घर बार तिजारत दावत दोस्त अहबाब रिश्तेदारी को छोड़कर अल्लाह मस्जिदों में आकर सजदे करने की तौफीक इनायत फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत नबी की सुन्नतों को हमारे चेहरे पर उजागर फरमा दे, हमारे डर और खौफ को हमारे दिलों से निकाल दे, ऐ मेरे अल्लाह जहाँ कहीं दुनिया में परेशान हाल है मुसलमान उनके परेशानियों को दूर फरमा दे, ऐ मेरे अल्लाह ऐ मेरे गफूर रहीम, एक नासूर एक बुरी आदत एक बुरी बात जो मुसलमानों के दरमियान में है जिसके वजह से बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है मेरे पाक परवरदिगार, वो ये कि आज मुसलमान जोड़े घोड़े का दिलदादा हो गया, जहेज का दिलदादा हो गया, बाजों का दिलदादा हो गया, खाने का दिलदादा हो गया, ऐ मेरे पाक परवरदिगार वो लड़कियाँ जिनकी उम्र हो रही है तरस रही हैं बिलक रही हैं परेशान हैं, माँ बाप का ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है, माँ बाप को शुगर हो रही है, माँ बाप परेशान हैं, कोई तो नौजवान आए और आकर के हमारी लड़की को बिहा कर ले जाए, हम देने के काबिल नहीं हैं, ऐ मेरे पाक परवरदिगार ऐसे नौजवानों को चुन चुन कर उठा दे मेरे अल्लाह जो शादी के काबिल हैं मेरे पाक परवरदिगार, ऐ मेरे अल्लाह ऐसे नौजवानों को उठा कर खड़ा कर दे मेरे अल्लाह जो इन लड़कियों के माँ बाप को सुकून दे सके मेरे पाक परवरदिगार, इन लड़कियों को अपनी बीवी बना सके मेरे पाक
परवरदिगार, उनके माँ बाप के सर के बोझ को हल कर सके मेरे पाक परवरदिगार। ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे गफूर रहीम, ऐ मेरे अल्लाह, नबी की सुन्नतों को उजागर करने वाला बना दे, बिदअतों से बचने वाला बना दे, हलाल खाने वाला बना दे, हराम से बचा ले, सूद से बचा ले, हर वो बुरी शय से बचा ले मेरे पाक परवरदिगार। ऐ दो जहां के मालिक, तू दुआओं का सुनने वाला है मेरे अल्लाह, तू दुआओं का सुनने वाला है मेरे अल्लाह, तू दुआओं का सुनने वाला है मेरे अल्लाह। इस मजमुए में से तू पूरों की ना सुनता हो अल्लाह, लेकिन किसी एक की तो सुनेगा मेरे अल्लाह, तुझे उस एक सुनने वाले का वास्ता। हमारी दुआ को कबूल फरमाना, हमारी दुआ को कबूल फरमाना मेरे अल्लाह। तेरे मानने वाले हैं, तेरे सामने हाथ फैलाते हैं, तुझसे मांगते हैं मेरे अल्लाह, मुसीबत में तुझसे मांगते हैं, खुशी में तुझसे मांगते हैं, सेहतमंदी में तुझसे मांगते हैं, बीमारी में तुझसे मांगते हैं मेरे पाक परवरदिगार। ए अल्लाह, ये नबी की मासूम उम्मत को ऐसे निहत्ता मत छोड़ दे मेरे पाक परवरदिगार। माना कि हम कसूरवार हैं, माना कि हम गुनहगार हैं, लेकिन हमारे खुसूर और गुनाह को अगर जमा कर लें और तेरी रहमत की चादर को अगर एक तरफ कर लें तो हमारे गुनाह छोटे पड़ जाएंगे मेरे पाक परवरदिगार। उस बड़ी रहमत की चादर में हमारे गुनाहों को लपेट कर नेकियों में तब्दील करते हुए हमें जन्नत का मुस्तहक बना दे मेरे पाक परवरदिगार, जन्नत का मुस्तहक बना दे मेरे अल्लाह। जो बीमार हाल है उनको शिफाए कामिला आजिल अता फरमा, जो परेशान हाल है उनकी परेशानी को दूर फरमा, जो लड़कियां बिन ब्याह बैठी हैं मेरे अल्लाह उनके ब्याह का इंतजाम फरमा दे। ऐ मेरे गफूर रहीम, ऐसे इस्तेमात को बार बार मुनक़द करने की तौफीक इनायत फरमा। जो कुछ भी कहा जाता है कहने वाले को, सुनने वालों को समझने और सीखने की तौफीक इनायत फरमा। ऐ अल्लाह, जहन्नम से डर लगता है, जहन्नम से बचा ले मेरे अल्लाह। जन्नत के मुस्ताहक है मेरे पाक परवरदिगार, कुछ गलतियां हैं लेकिन गलतियों को माफ़ फरमा कर जन्नत का मुस्ताहक बना दे मेरे पाक परवरदिगार। अज़ाब क़ब्र से हमारी हिफाजत फरमा ले मेरे अल्लाह। कुरान सीखने वाला बना, सिखाने वाला बना है मेरे पाक परवरदिगार। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वस्सलामु अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक दो ऐलानात इंशाअल्लाह समाप्त फरमा।